नशीली दवाई बनाई जा रही है, जो कई दिन से हम रेकी कर रहे थे। और आज हम जैसे ही सूचना मिली, डीसीओ साहब को साथ लेकर के हमने ज्वाइंट रेड की, जिसमें ख्याला कॉलोनी में हमने 3087 ऑनरेक्स की भरी हुई बोतलें, लगभग 6000 खाली बोतलें, करीब 2000 ढक्कन और लगभग 700-800 नकली लेबल ऑनरेक्स के नाम से जो लगाए गए थे, तथा पूरी दवाई तैयार करने का कच्चा मटेरियल इस कंपनी में मिला है। हमने 2 अक्यूजों को गिरफ्तार किया है, पंकज सिंगला और दूसरा है राजेश जैन। दोनों पिनगवा के रहने वाले हैं और कार्रवाई जारी। तो अभी तक आपने इनसे पूछताछ की तो इन्होंने किसी और का नाम लिया कि किसके कहने पे काम कर रहे थे, फिर ये लोग खुद यहाँ पे काम, इनका खुद का काम है? अभी हमारी काउंटिंग चल रही है और पूछताछ का अभी इनकी FIR दर्ज करके गिरफ्तार किया जाएगा और माननीय अदालत में पेश करके रिमांड दिया जाएगा और उसके बाद जो तथ्य आएंगे आपको बता दिया जाएगा। तो आस पड़ोस के लोगों ने कभी खबर, मतलब आस पड़ोस के लोगों से पूछताछ करने पे उन्होंने कभी बताया नहीं कि? नहीं, आस पड़ोस के लोगों को क्या पता है। ये एक मकान में, ख्याला कॉलोनी के एक मकान में ऊपर नीचे किसी ढक्कन बनाने की फैक्ट्री है और ऊपर जो है ये काम चल रहा था, गोरखधंधा इन लोगों का, और हमने अपनी गुप्त सूचना के आधार पर रेकी करके इनको गिरफ्तार किया। निर्माण से संबंधित और क्या सामग्री आपने बरामद की है यहाँ पे? जी, निर्माण से संबंधित और क्या सामग्री आपने बरामद की है? कुछ कच्चा मटेरियल मिला है, चीनी जैसे इस दवाई में कोडिन डालते हैं, और इसमें 2000 के करीब मैंने बताया ढक्कन है। ढक्कन लगाने वाली 2 मशीनें हैं, 2 मशीन। हाँ, लेबल लगाने वाली मशीन है, और 6000 के लगभग खाली बोतलें हैं तथा तैयार की हुई पैकिंग 3087 ऑनरेक्स की बोतलें हैं, दवाई है। तो इन्होंने बताया कि इसकी ट्रेनिंग इन्होंने कहाँ से ली है, कोई परमिशन क्यों नहीं ली बनाने से पहले? नहीं जी, अभी हमारा इन्वेस्टिगेशन का पार्ट बाद में होगा। अभी छापेमारी जा रही है और इस सामान को कब्जे में लेकर बाद में पूछताछ की जाएगी और नियम अनुसार कार्रवाई अपराधियों के विरुद्ध की जाएगी। इनके कोई वाहन वगैरह को जब्त किए जिससे सप्लाई करते होंगे? नहीं, अभी हम काउंटिंग वगैरह में हमारी टीम लगी हुई है। उसके बाद जो जो चीज़ मिलती है और जो जो अपराधी इसमें होंगे हम सभी को गिरफ्तार करेंगे। आज जो छापेमारी की है, क्या चीज़ इसमें प्रतिबंधित पाई गई है जिस पर कार्रवाई की जा रही है? इसमें गुप्त सूचना के आधार पर ड्रग डिपार्टमेंट और हरियाणा स्टेट नारकोटिक कंट्रोल ब्यूरो ने हमने छापा मारा है। यहाँ पर ऑनरेक्स नाम से सिरप बन रहा था, जो कि विंग्स कंपनी का है। उसका विंग्स कंपनी के नाम से बन रहा था, जो ना तो इनके पास कोई बनाने का लाइसेंस है और ना ही यहाँ पे विंग्स कंपनी के नाम से कोई लाइसेंस है। ये विंग्स कंपनी के नाम से बना रहे थे, तो नकली दवाई बना रहे थे। तो जो कंप्लेंट मिली है वो विंग्स कंपनी की तरफ से मिली है या? नहीं, ये हमारी गुप्त सूचना के आधार पर थी। तो यहाँ प्रतिबंधित क्या चीज़, कोई यहाँ पे जो ऑनरेक्स मिला है, इसके अंदर कोडीन फॉस्फेट होता है, जो नशे के लिए नशे के रूप में भी यूज़ होता है। जो कोडीन फॉस्फेट सिरप, जो सिरप है उसमें कोडीन फॉस्फेट भी डाला हुआ एज पर लेबल है, जिनके हमने सैंपल लिए हैं और सीजर की बाकी 2 दवाइयाँ सील कर रहे हैं। टेस्ट रिपोर्ट आने पे पता चलेगा इसमें कितना कोडीन डाला हुआ। तो ये सिरप देने पर बच्चों को या ये नशे के लिए यूज़ होती है। कितना नुकसानकारी हो सकता है? नुकसान तो देखो, इसमें अगर ज़्यादा मात्रा में ली जाए, तो इसकी डोज से ज़्यादा ली जाए तो नुकसान तो होता ही है। ये किडनी और लीवर पे इफेक्ट करती है। तो यहाँ इनके पास में किसी तरह की कोई परमिशन नहीं है, कोई लाइसेंस नहीं है, ना ही कोई इनके पास कोई कॉम्पिटेंट आदमी है बनाने वाला, ना ही कोई लाइसेंस है, और ना ही इनके पास विंग्स कंपनी के नाम से बनाने का कोई ऐसा कोई अथॉरिटी है। हाँ, कितने लोग मौके पर मिले? यहाँ 2 लोग मौके पर मिले। हाँ, खुद ही बनाने वाले मालिक थे या ये उनके कर्मचारी हैं? ये दोनों पार्टनर हैं इसमें, जो इन्होंने बताया। तो इनके कोई कर्मचारी भी यहाँ पे काम करते होंगे? मौके पर कोई कर्मचारी हमें नहीं मिले। जी, आज हमें गुप्त सूचना मिली थी एक कि यहाँ पे जो ये कॉलोनी है ख्यालिया कॉलोनी, इसमें एक मकान के फर्स्ट फ्लोर पर कुछ ड्रग्स मैन्युफैक्चर की जा रही हैं विदाउट लाइसेंस के। तो जो हमारी हरियाणा स्टेट नारकोटिक कंट्रोल ब्यूरो की टीम है, उनके साथ मिलकर हमने एक टीम का गठन किया
और यहाँ पर आज रेड की। तो रेड के दौरान यहाँ पर 2 आदमी श्री धीरज और एक पंकज जो कि पिनगवा गांव मेवात के रहने वाले हैं, वो यहाँ पर काम करते हुए जो ड्रग्स हैं वो मैन्युफैक्चर करते हुए मिले और यहाँ पर सारा सेटअप उन्होंने लगाया हुआ था कि ड्रग्स को बनाने का, मिक्सिंग करने का, पैकिंग करने का, फिलिंग करने का। जब हमने इनसे लाइसेंस मांगा, क्योंकि ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के तहत वैलिड ड्रग लाइसेंस के साथ ही दवाई का निर्माण किया जा सकता है, तो ये कोई भी दवाई का लाइसेंस बनाने का दवा बनाने का लाइसेंस नहीं पेश कर पाए और ना ही ये बता पाए कि इसमें जो रॉ मटेरियल या पैकिंग मटेरियल ये यूज़ कर रहे हैं कि उसको कहाँ से लेके आ रहे हैं। तो इसलिए हमने जो जितनी भी ये तैयार माल था, यहाँ पे लगभग 3000 से ऊपर बॉटल्स थी जो तैयार थी ऑनरेक्स की। विंग्स फार्मा का बेसिकली ये बना रहे थे, नकली सिरप बना रहे हैं जिसमें कोडीन जो है वो एक एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट है जो कि नार्कोटिक NDPS एक्ट के अंदर आता है और नशे में प्रयोग होता है। तो इसलिए हमने इसको सीज कर लिया है। कुछ सैंपल भी हमने लिए हैं। यहाँ पर तैयार माल जो बगैर पैक था, एक कैन में लिक्विड, वो भी मिला है, हमने उसका भी एक सैंपल लिया है, उसको भी हम जांच के लिए भेजेंगे इसमें क्या है। और उसके बाद पुलिस ने भी काफ़ी मटेरियल NDPS एक्ट के तहत अपने कब्जे में लिया है, तो अब नियमानुसार आगे कार्रवाई की जाएगी। ये बिल्डिंग किसकी है जहाँ पे काम चल रहा था? ये बिल्डिंग इन्होंने बताया कि रेंट पे 10,000 रुपये पर मंथ के हिसाब से रेंट पे लिया गया है, परंतु हमारे को कोई मौके पे ये कोई रेंट डीड वगैरह प्रोड्यूस नहीं कर पाएगी। किन किन धाराओं के तहत कार्रवाई होगी या मुकदमा चलेगा? NDPS एक्ट के तहत और ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के तहत कार्रवाई इनके खिलाफ की जाएगी।